Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update. नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube चैनल ट्रू मेडी इन्फो में। आशा करता हूँ कि आप सभी स्वस्थ होंगे। आज हम बात करेंगे कफ सिरप के बारे में, टोरेक्स। जी हाँ दोस्तों, आज हम बात करेंगे टोरेक्स कफ सिरप के बारे में, जिसका एडवर्टाइजमेंट आप लोगों ने टीवी या फिर न्यूज़पेपर में ज़रूर देखा होगा, जिसका स्लोगन भी है एक, टोरेक्स है तो अलविदा खांसी। जी हाँ दोस्तों, तो आज बात करेंगे टोरेक्स सिरप से बारे में जानेंगे इससे जुड़ी सभी जानकारियाँ, इसकी यूसेज, इसके डोसेज, साथ ही बात करेंगे इसके साइड इफ़ेक्ट, ब्रांड, रेट और एमआरपी आदि के बारे में। तो पूरी जानकारी के लिए जुड़े रहिए हमारे साथ वीडियो के अंत तक। आइए चलते हैं टोरेक्स सिरप से जानने कुछ जुड़ी जानकारियाँ। दोस्तों, आज हम बात कर रहे हैं टोरेक्स सिरप के बारे में। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं, जैसे कि इसके नाम से ही पता चल रहा है, टोरेक्स कफ सिरप इसमें लिखा भी हुआ है। तो अब इसके बात कर लेते हैं, इसका यूसेज जो है वो खांसी के लिए किया जाता है और साथ ही ये कफ में भी बड़ा फ़ायदेमंद होता है। अब बात करते हैं इसके पूरे यूसेज के बारे में। तो टोरेक्स सिरप का जो उपयोग है, इसको नाक, गले में बलगम जो भी होता है उसको पतला करके निकालने में आसानी करता है, ये निकालने में मदद करता है। और साथ ही इसका उपयोग जो है वो बहती नाक, रनी नोज़ हो आपकी, या छींकें आ रही हो, गले में जलन हो, कंजेशन हो, जकड़न हो, तो भी इसका इस्तेमाल आप कर सकते हैं। जी दोस्तों, अब साथ ही अब बात करें इसके साइड इफ़ेक्ट के बारे में। तो वैसे तो इसके साइड इफ़ेक्ट बहुत कम है, लेकिन कुछ लोगों को सर दर्द और नींद आना जैसे साइड इफ़ेक्ट सामने आए हैं। अब बात करते हैं इसके क्या ब्रांड और कंपनी आदि के बारे में। तो ये जो है टॉर्क कंपनी का ब्रांड है। इसमें 2 वेरिएंट आते हैं, टोरेक्स और एक टोरेक्स शुगर फ्री। एक्चुअली क्या है, शुगर वाले जो पेशेंट होते हैं उनको लिए काफ़ी मीठा है, तो उनकी शुगर लेवल ऊपर नीचे हो जाता है, नुकसान करता है उनको, इसलिए कंपनी ने एक शुगर फ्री भी निकाला हुआ है। अब बात करते हैं इसके सॉल्ट आदि के बारे में। तो इसमें है डिफेंड्रामाइन, हाइड्रोक्लोराइड, टर्पिन हाइड्रेट, अमोनियम क्लोराइड, सोडियम सिट्रेट इन अ फ्लेवर मैंथोलेटेड सिरप बेस। जी हाँ। और बात करें इसके रेट आदि के बारे में, तो इसका जो रेट है लगभग 118 रुपये है, जो टॉक फार्मास्यूटिकल्स प्राइवेट लिमिटेड द्वारा मार्केट में निकाला गया है। इस पर भी देख सकते हैं आप, लिखा हुआ है अलविदा खांसी। जैसा कि इसके स्लोगन में अक्सर लोगों ने देखा है कि टोरेक्स है तो अलविदा खांसी। अब बात करते हैं शुगर फ्री वाले वेरिएंट की, तो ये भी टॉर्क कंपनी का ही है वैसे ब्रांड तो। और साथ ही इसके रेट की बात करें तो इसका जो एमआरपी है लगभग 108 रुपये है। ये दोनों की पैकिंग लगभग 100 ml की है। जी हाँ दोस्तों, बात करें इसके डोसेज के बारे में। तो डॉक्टर के अनुसार जो इसका डोसेज है वो 2-2 चम्मच दिन में 3 बार रिकमेंड किया जाता है। और अच्छे रिजल्ट के लिए आप इसको गुनगुने पानी में आधा कप गुनगुना पानी ले लें, उसमें 2 चम्मच डाल के 10 ml सेवन करें, तो इससे खांसी और जो भी आपका बलगम जैसी समस्या है उसमें आपको जल्दी ही आराम मिल जाएगा। साथ ही किसी दवाई का सेवन करने से पहले डॉक्टर से सलाह अवश्य लें। मिलते हैं अगली वीडियो में कुछ नई दवाई, कुछ नई जानकारियों के साथ। जानकारी अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।